हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक न्यू वीडियो में। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं, हमारे पास दोस्तों एक यूनिवर्सल कंपनी का एक 4-in-1 मल्टीमीडिया स्पीकर दोस्तों जो होम थिएटर है वो रिपेयर होने के लिए आया है। दोस्तों इसका मैं अगले से मॉडल दिखा दूँ आपको। तो ये कुछ इस प्रकार से दोस्तों है, देख सकते हैं दोस्तों। तो इसमें दोस्तों दिक्कत क्या है, इसमें दिक्कत दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों इसका पिन टूटा हुआ है। और यहाँ मैंने खोल के देखा दोस्तों, इसका एक स्पीकर, ये वाला दोस्तों जो स्पीकर है ये दोस्तों स्पीकर आवाज़ नहीं दे रहा है, ये वाला स्पीकर आवाज़ दे रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने खोल के देखा तो यहाँ पे दोस्तों इसकी एक आईसी बर्न है। तो देख सकते हैं दोस्तों एक आईसी इसकी जली हुई है, बीच वाली जो आईसी है दोस्तों ये जली हुई है। तो चलिए दोस्तों इसे हम रिपेयर करते हैं और बताते हैं इसे रिपेयर करने का आपको तरीका। तो देर ना करते हुए दोस्तों इसे हमने खोल लिया है और प्लेट को हम बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों स्टैंड को हम कुछ इस प्रकार से सेट कर लेते हैं, यहाँ पे बस करते हैं। तीसरी वाली आईसी दोस्तों हम निकालेंगे और इसकी जगह पे नई वाली आईसी लगाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम पेस्ट लगा लेंगे। देख सकते हैं दोस्तों ये आईसी बिल्कुल फटा हुआ है। तो चलिए दोस्तों इसकी जगह पे हम नई आईसी लगाते हैं। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों हमारी ये आईसी बिल्कुल अच्छी तरीके से चलने लगी है। तो चलिए दोस्तों अब इसे हम यहाँ से बांध लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमें इसे सही करना है।
उनका टाइम ना लगे, तुम अपन काम करो जाए, ठीक है, ले आओ जाए, ले आओ कि क्या है जाए, देखते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों स्विच हमने इसकी जगह पर यहाँ पे दोस्तों नया स्विच लगा दिया है। Bluetooth mode. Connected. Bluetooth mode. Connected. Bluetooth mode. Connected.